हाय फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, अक्सर बदलते मौसम में बच्चे सर्दी, खांसी, जुकाम और गले में जकड़न, सीने में जकड़न और सांस में प्रॉब्लम हो जाते हैं और बच्चे अनकेयरलेस हो जाते हैं और गार्जियन भी ध्यान नहीं दे पाता है। उसकी वजह से बच्चे काफ़ी सफरिंग करते हैं। मिलते हैं अब्दुल्ला जमाल से, इनके हाल चाल लेंगे। दोस्तों, अब्दुल्ला जमाल को सर्दी, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और रनिंग नोज़ और सांस लेने में प्रॉब्लम, सीने में जकड़न और बहुत सारे प्रॉब्लम इनके साथ हो रहा है। तो आज इनसे बात करेंगे और एक बेरी जूनियर सिरप के बारे में जो डॉक्टर ने रिकमेंड किया और इससे काफ़ी फ़ायदा पहुंचा है। दोस्तों, ये रनिंग नोज़ अल्कोहल फ्री है दोस्तों। और इसके डोजेज के बारे में अगर बात करें तो ये 2 टाइम्स लेना है 5 ml, जिससे काफ़ी बच्चे को रिलीफ मिला है दोस्तों। और ये काफ़ी अच्छा कफ सिरप है बच्चे के लिए, जो रनिंग नोज़, खांसी, सीने में जकड़न और सांस लेने में तकलीफ और बहुत सारे प्रॉब्लम के लिए बहुत अच्छी तरीके से काम किया है दोस्तों। जैसे डॉक्टर रिकमेंड करता है उसके हिसाब से ही आप इस्तेमाल करेंगे दोस्तों, तो आप बेहतर फ़ायदा इसका उठा सकते हैं। दोस्तों, सर्दियों के मौसम में थोड़ी सा केयर बच्चों को बहुत ही आराम देता है। जैसे कि ये बच्चा सो रहा है, तो आप अपना भी ख्याल रखें और बच्चे का भी ख्याल रखें। दोस्तों, तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, आप लाइक करें, शेयर करें और आगे जानने के लिए इजी न्यूज़ के चैनल को सब्सक्राइब करें।